ओ भाई यार फॉर्च्यूनर ऐसे नहीं रखते भाई। खड़े में बढ़ाओ, खड़े में बढ़ाओ। तो फाइबर का जैकेट आर्मर ये दोनों काट रहा है एक साथ। ये सेटिंग करने का रहता है, जिस हिसाब से काटना है उतनी केबल की सेटिंग करना है। जैकेट और आर्मर दोनों साथ में कटेगा और सेट करके सीधा खींचने का रहता है, और आर्मरी और जैकेट दोनों साथ में कट जाएगा। आर्मरी दोनों गोल करके कट करेंगे। फटाक से कट, फटाक से कट गया देखो। इस बार तो एकदम साफ क्लीन। पिछली बार खत्म क्लीन करेगा। ये हमारा मनोज भाई है, ये हमारे राजकुमार भाई है, ये सत्येंद्र भाई है। ये पूरा कंप्लीटली आर्मर और जैकेट दोनों कट चुका है हिम्मत से। हेलो गाइस।